I have learned a lot from all of you, and I believe I will keep learning all my future life. And this opportunities that you guys give from time to time, ये मेरे को लगता है कि हम सबको साथ में इकट्ठे आगे लेकर जाती है. And thank you once again for this. I will start with the topic, which my intention is to कि हम कैसे अपनी प्रैक्टिस को लेके फ्लेक्सिबल रहें, किसी एक सिस्टम में फिक्स ना रहें, और टाइम टू टाइम ऐसा कुछ हम करते रहे कि डिफरेंट अप्रोचेस को इंटेग्रेट करके हम प्रैक्टिकली फिर हम आगे चलें. तो पहले मैं आपसे कुछ छोटे छोटे केसेस शेयर करूंगा, जैसे कि एक चैरिटेबल डिस्पेंसरी में भी मैं काम करता हूँ, वहाँ कुछ छोटे छोटे केसेस आते हैं. फॉर एग्जाम्पल, आई सॉ दिस केस, शी वॉज हैविंग कफ, रियली रियली बैड कफ, ड्राई कफ कॉन्स्टेंटली, और जब भी शी वुड कफ, शी वुड होल्ड हर हेड. आई एम शेयरिंग दिस केसेस इन वेरी शॉर्ट फॉर्म सो दैट यू नो वी कैन टेक द यूटिलिटी ऑफ द टाइम, मैक्सिमम यूटिलिटी ऑफ द लीस्ट टाइम. एंड शी डिवेलप दिस ब्लड स्पॉट. सो देखने को इट्स वेरी सिंपल केस, बट वेन दीज सिम्टम्स आर वेल अंडरस्टूड थ्रू द लैंग्वेज ऑफ रेपर्टरी इन मेडिका, देन वी अंडरस्टैंड बेटर. सो सिंपली गोइंग अहेड विद दिस केस, आई टुक फ्यू सिम्टम्स, एकाइमोसिस इन आई फ्रॉम कफ, पेन इन हेड विच इज टियरिंग ड्यूरिंग कफ, एंड ऑलमोस्ट कॉन्स्टेंट ड्राई कफ. So we need to understand that, you know, the location, the modality, the pathogenesis of arnica is getting covered. The main action of arnica, I believe, is on capillaries, surface capillaries, and in the healing action also, that is where the main action of arnica is there. I believe this lecture I would orient mainly towards the beginners, so that you know they can understand how to approach initial life में, practice की life में जो cases आएंगे छोटे छोटे उनको कैसे. तो आर्निका acts on the capillaries, and जो extravasation, जो ecchymosis होता है, उसको resolve करता है और reabsorption में help करता है. and because of these symptoms, I was very sure that this lady's phimosis in the eye will go away, and within just matter of few days, not even weeks, she was completely healed of her cough and her phimosis. Just a small case, because dispensary may people will not be may not be willing to give you long history, and in that case, you whatever is present in front of you have to approach through that. One more small case of asthma, and I was treating her since some time before, but asthma, I would not say I was getting very good result out of prescribing few remedies that I did in the past. And again, because of dispensary case, they were not very much willing to spend a very long time for providing me the history. But once what happened that she came with, you know, very bad pain in back, and at the same time I asked her about the problem, she told ki हाँ मेंसेस भी आए हुए हैं, और ये जब भी अटैक
जो बैक पेन का और अस्थमा का दोनों इकट्ठे मुझे तब आते ही आते हैं जब मेरे टीवी एग्जाम आ चुके हैं। एंड आई वॉज लुकिंग एट हर एंड यू नो शी वॉज लाइक सिटिंग लाइक ऑन द एज ऑफ द चेयर एंड सिटिंग इन अ वेरी यू नो बेंट एंड हर हेड वॉज यू नो नीज एंड दैट डे आई गॉट समथिंग समथिंग पिक्यूलियर आउट ऑफ क्वेश्चन एंड आई ट्राई टू अगेन लुक फॉर द गुड इंडिकेशंस And I could see because that bent forward way was the only way from which जो उसको difficulty हो रही थी दीदी में उसको थोड़ा आना and you would see respiration difficult during menses it's a kind of concomitant we so back pain menses during again Both the symptoms are occurring, but the main thing in this was the peculiar modality that was present in this case. Sitting bent forward and And after receiving Kalida, she was like totally relieved of her asthma also, and the pains she used to get because of her illnesses. Small, small cases we need to understand. Sometimes we just miss the modality, the peculiarity that is present in front of us. Especially in chronic cases, what happens is sometimes the patient acute problem lekar aata hai kabhi kabhi. That is the time we should watch very, very carefully. Kai baar patient kuch aise peculiar symptoms acute mein bhi hota hai. And because in acutes that are this, I would not say it was a pure acute, but acute exacerbation of chronic. तो उस टाइम में हमें वो पिक्युलरिटी मिल जाती है कई बार जो उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी को रिव्यू अगेन वन मोर स्मॉल केस ऑफ अ सीवियर एब्डोमिनल पेन वेरी सीवियर एंड दिस वाज case of Dr. Rajan Sankaran, where he was in the hospital OPD and all the allopaths were gone and what he went and saw was that जो patient है वो अपने bed के arm rests को और foot rests को पकड़ के जोर से अपने आप को खींच रहा है he is pulling himself with as much as force he can and he's shrieking in pain and shouting in pain and then harass him what are you doing this why are you doing this and he says that this is the only way my pain in abdomen is getting as tightly as I pull उतना ही मुझे रिलीफ मिल रहा है and again looking at You know, the bricks, we saw that the pain in abdomen stretching out onwards is the main symptom of lumbum. So these are like few little cases, small cases, जहाँ बहुत peculiar modalities are shouting out loud and we need to see them and if we prescribe at that level, results will be good. One more case of a doctor. He came to me for his allergic cough and cold. He says, I take antiallergics and but the main problem, even that remains after taking the antiallergics, is that उसके कानों में दर्द बहुत सीवियर दर्द होती है and he says, I'm not able to understand why is this happening. Because allergy, so being an allopath was not giving much importance to this, and the homeopath, the least important symptom for allopath is the most important symptom for homeopaths. So he said the pain
is not going, and the pain increases while coughing and while blowing the nose whenever he's cleaning his mouth. The pain will increase too much. And I asked him to describe the pain, and he straight away went into the zone, and he said the pain is like a stretch in between the two ears. दोनों कानों के बीच की जो जगह है यहाँ ऐसे लग रहा है जैसे there is a pull from my left ear to right ear. And his hands started moving. You know, he described me this pain, and जैसे हम कपड़े को बहुत जोर से निचोड़ के और उसको खींचे. That is the kind of pain I'm having, and I'm not able to do much. Please help me. And with this, he again gave me an image, जैसे कि एक बंदा एक साइड और दूसरा बंदा दूसरे साइड से कानों के बीच में कोई रस्सी है जिसको बहुत जोर से खींचा जा रहा है. And please help me with this. So it was very hard for me now at this stage to look and find this painful symptoms anywhere in the repertory or materia medica. And again, what is happening here is the whole body of the patient, whole mind of the patient, the whole being of the patient is expressing some sensation very in a very peculiar manner and very clearly with hand gestures and body movements. So I looked at the family that is called diosporiasis. With the sensation, this exact sensation is present of twisting, coiling, you know, being pulled. And to my surprise, when I looked at the symptoms, it was very amazing for me to see that pain in ear on blowing the nose. The symptom is present in diosporia during cough. So what I understood from here is that diosporia is not just the remedy for pain in abdomen. I think aap pichle aap dono cases ko compare kare, this lumbum case and this diosporia case. What I found difference is that lumbum presented itself only at physical modality level. But when the patient is describing the thing with images and hand gestures, the whole being is giving us a peculiar sensation that is present in diosporiasis. And also the symptoms, they showed up themselves in the repertory. And this doctor was very thankful for me to leave his body. Again, one more case I would like to share with you all. With this lady, she was middle-aged lady, and she came with a severe carpal tunnel syndrome, severe pain. A lot of painful cases we are doing today. How to understand the patient's pain and how to take patient to the further level, next level. We'll see with this case a little bit more. So what's happening to this patient is, right hand mein uske pain hai, and she's been taking all kinds of painkillers, the injections for pain, the steroids for pain, and this pain is not budging. This pain is not budging. And one day this patient came, you know, again with acute, very, very acute pain. And her husband told that she has not slept since last 4 nights because of this pain. Or kuch karo. Or कुछ भी असर नहीं कर रहा है, किसी तरह का भी पेन किलर असर नहीं कर रहा है. प्लीज हेल्प. इमेजिन द पेशेंट हैज नॉट स्लेप्ट सिंस 4 मंथ्स. एंड व्हाट द पेशेंट्स वर्डिंग इज कि बस या तो ये पेन ठीक हो जाए या भगवान मुझे. और यू हैव टू वॉच वेरी केयरफुली दैट व्हाट आर द वर्ड्स पेशेंट इज डिस्क्राइबिंग टू एक्सप्लेन हिज.
And all of a sudden, some peculiar words came out of her mouth. मैं मर जाऊं और अपने फादर के पास चले जाऊं. एंड आई आस्क्ड, और क्या करते हैं पेन के टाइम, क्या बोलते हैं, इनके बिहेवियर में क्या चेंज आता है, थोड़ा मुझे बताइए. और हस्बैंड से कभी ये मुझे बोलेगी तुम मेरा ख्याल नहीं रख रहे हो, मेरे पास बैठो, मेरा हाथ पकड़ो, मेरे सिर पे हाथ रखो. और कभी ये बोलेगी चले जाओ यहाँ से, मुझे छोड़ दो, मुझे अकेला छोड़ दो. सो दिस इज व्हाट इज हैपनिंग इन दिस केस. एंड आई आस्क द पेशेंट, तो आप कुछ ऐसा बताओ, कोई ऐसी चीज जिससे थोड़ा बहुत भी, जिसको करने से आपको आराम आता है इस दर्द में. तो व्हाट शी टोल्ड मी वाज वेरी इंटरेस्टिंग. आराम तो आता है डॉक्टर, लेकिन अगर मैं आपको बताऊंगी ना, आप मुझ पे हंसोगे. इनका ये तो फिर बहुत इम्पोर्टेंट है, जितना आपको ये चीज अजीब लग रही है बताने को, उतना मेरे लिए इम्पोर्टेंट है. आप प्लीज बताओ. तो शी सेड टू मी दैट जब ये पेन बर्दाश्त से बाहर हो जाती है, तो मैं एक अपने पुराने कलीग है, उनको मैं फोन लगाती हूँ और उनको बोलती हूँ कि एक एक गाना सुना. और उनकी आवाज जैसे ही मेरे कानों में पड़ती है, मेरी मेरा दर्द का जो इंटेंसिटी है वो धीरे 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 कम होने शुरू हो जाती है. जाती नहीं है, लेकिन एटलीस्ट वो टॉलरेबल हो जाती है, क्योंकि मेरा ध्यान उनके वो गाने में, उनकी आवाज में चले जाता है. एंड दैट इज वेरी सूदिंग. और मैंने पूछा क्या ऐसा, आई वॉज थिंकिंग ऑफ वेदर म्यूजिक एमलोरेट्स और समथिंग, इफ इट इज म्यूजिक एमलोरेट्स शी कैन पुट ऑन एनी सॉन्ग एंड दैट विल एमलोरेट. व्हाई व्हाई यू वांट टू लिसन द वॉइस ऑफ दिस पर्सन ओनली. एंड देन शी सेड उनकी आवाज मेरे पिताजी की आवाज से. एंड वो पर्टिकुलरली वही सॉन्ग जो मुझे मेरे फादर सुनाते होते, मुझे फर्क ही नहीं लगता है कि मेरे फादर गा रहे हैं या नहीं. और मुझे फादर की बहुत याद आ. एंड देन द टीयर्स स्टार्ट रोलिंग एंड ही इज डिस्क्राइबिंग दिस टू मी. मुझे ऐसे लगता है कि मेरे फादर मेरे को अपनी गोद में बैठा के सुना रहे हैं, पप्पियाँ देख के, लोरी सुना के. एंड देन आई फील लाइक, मुझे एहसास होता है कि मेरे फादर गए, कितना टाइम हो गया वो मेरे पास नहीं, वो कहीं से मेरे पास आ जाए. एंड शी डिस्क्राइब द होल रिलेशनशिप, द डीप अटैचमेंट शी हैड विद हर फादर, कि अगर मेरे पापा पास में होते, पास रखते मुझे, एक वो जो टच जो प्यार वाला है, जैसे वो मेरे गाल पे सिर पे हाथ रखते, मेरी सब तकलीफें दूर हो जाती थी. और जब से वो गए हैं तभी से ये प्रॉब्लम्स शुरू हुई. एंड यू नीड टू सी के व्हाट इज शी सेइंग. मन करता है कि उनके गोद में सर रखकर लेटी रहूं और वो मुझे सहलाते रहे जब तक ये मेरा सारा दर्द गायब ना हो जाए और मैं सो जाऊं. एंड यू नो, आउट ऑफ अंडरस्टैंडिंग दिस होल केस व्हिच वी विल डिस्कस लिटिल लेटर, आई गेव हर फ्यू ड्रॉप्स. एंड मैंने इनके हस्बैंड को बोला कि आप ये ड्रॉप्स उन्हें थोड़ी थोड़ी देर में दीजिए, और जैसे ही पेन कम होनी शुरू हो, स्टॉप विद द ड्रॉप्स, एंड ओनली इफ द पेन अकर्स अगेन यू हैव टू यूज दिस ड्रॉप्स डाइल्यूटेड इन वाटर. एंड अमेजिंगली हर हस्बैंड कॉल्ड मी जस्ट आफ्टर फ्यू मिनट्स ओनली, कि ये तो दो चार दिन से नहीं सोई थी बिकॉज ऑफ दिस पेन, इनको रास्ते में ही नींद आनी शुरू हो गई. एंड अभी घर पहुंच के शी इज स्लीपिंग पीसफुली. सो व्हाट डू वी अंडरस्टैंड हियर, और जितने भी केसेस हमने अब तक देखे हैं,
हम इन सब केसेस से क्या अंडरस्टैंड करते हैं? Where the modalities, where the symptoms, where the peculiarities are being expressed? Were they expressed in body only, in mind only? और हमें क्या करना चाहिए? हमारे पास अगर हमारे सामने पेशेंट बैठा है, क्या हम सिर्फ बॉडी के सिम्टम्स लें या माइंड के सिम्टम्स लें? क्या ऐसा होगा कि हर पेशेंट इतनी गहराई में जाएगा कि हम उसकी सेंसेशन को समझ के वहां से दवाई दे सके? तो वी नीड टू अंडरस्टैंड, यू नो, लाइक दिस, लेट अस से देर आर फोर पेशेंट्स, राइट? सो इफ देर इज चैट अवेलेबल, इफ यू कैन आंसर मी इन चैट, ये चारों चारों पेशेंट कौन कौन से मेडिसिन के सिम्टम्स हैं, अगर आप मुझे बता सकते? टेक जस्ट अ मिनट एंड ट्राई टू आंसर इफ इट इज पॉसिबल. I hope I am audible to everybody and everybody understood the cases till now. Yes, dear, you're audible. Okay. Not. So, because time is less, so I will like to answer this question myself. ये जो चारों पेशेंट है, ये चारों पेशेंट एक ही रेमेडी के हैं, अलग-अलग रेमेडी के नहीं है. थैंक यू साकेत, थैंक यू. बट आई हैव ऑलरेडी रिवील्ड द आंसर. इट इज नॉट काली सेल्फ, इट इज दलका मारा. व्हाट वी नीड टू अंडरस्टैंड फ्रॉम हियर इज दैट एवरी देर माइट बी 10 दलका मारा पेशेंट्स, बट एवरी दलका मारा पेशेंट will not give you the whole complete drug picture of Dalkamara. Some patients will reflect with some peculiar local pathology might be just there, and there might be a total lack of mental symptoms. Some patients might give you some very bright modalities, as we saw in small cases like Kalikarbas asthma case. And some patients will straight away go into sensation, like हमारे वो डॉक्टर साहब जो कह रहे थे कि ये एक खींचने वाली. सो वी नीड टू अंडरस्टैंड दिस, दैट दैट रेमेडी पेशेंट माइट बी एक्सप्रेस्ड एट डिफरेंट लेवल्स. सम माइट एक्सप्रेस ओनली बॉडी सिम्टम्स, सम माइट एक्सप्रेस ओनली इमोशंस, and some patients might go straight away to the depth, right? So we need to understand कि ये हम ऐसा क्या करें, कि क्या सिस्टम बनाए कि हमें हमें सब क्लियर होना शुरू हो जाए जैसे ही हम केस लेते हैं. तो उसके लिए हमें क्या चाहिए जिससे हम पेशेंट के ऐसे पैटर्न को समझ पाए, जो जो व्हाट द पार्ट, व्हाट इज ट्रू फॉर द पार्ट इज ट्रू फॉर द होल. जाना हमें इसी डायरेक्शन में है, बट इस डायरेक्शन में जाने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए? एक सिस्टम होना चाहिए. तो अगर हमें हमारे पास एक सिस्टम बेस्ड अप्रोच होगी, इंस्टेड की नहीं मैं इस तरीके से पेशेंट देखता हूँ, मैं ये वाले सिस्टम से पेशेंट देखता हूँ, तो रादर देन डूइंग दैट, इफ वी इंक्लूड ऑल द सिस्टम्स इन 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 वन सिस्टम व्हिच इज अ यूनिवर्सल सिस्टम, how helpful it will be. For sure, we will have reproducible results. जो हमें पास में एग्रीमेंट नहीं होता है कभी एक केस को लेकर, वो भी होना शुरू हो जाएगा, और हमारी प्रिस्क्रिप्शन में कॉन्फिडेंस भी आएगा. I'll give you example of a car. Left side is clutch, and then there is brake, and then there is accelerator. That's there with all the cars. एक ऑपरेशन थिएटर में एंटर करते हैं आप, तो एक सिस्टम है, यहाँ पे ये पड़ा हुआ है, यहाँ पे ये पड़ा हुआ है, यहाँ पे ये पड़ा हुआ है.
तो ऐसा ही अगर हम कोई होम्योपैथिक सिस्टम बनाएं, विच आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस, इफ वी कैन सी थिंग्स प्रेजेंटेड बाय द पेशेंट एंड डिवाइड देम इनटू लेवल्स, वी बी एबल टू अंडरस्टैंड ऑलमोस्ट एटलीस्ट एनालाइज एवरी केस वेरी इजीली कि हाँ ये केस सिर्फ फैक्ट तक गया है कि मेरी आंख में एक ब्लड शॉट है और बस, और साथ में एक मोडेलिटी है कि जब भी मैं कफ करता हूं तो मैं सर्कल करता हूं, दैट्स ऑल. दिस पेशेंट इज नॉट गोइंग टू फीलिंग, दिस पेशेंट इज नॉट गोइंग टू डिल्यूजन और सेंसेशन और एनर्जी. सो एनीथिंग वी सी, लेट मी एक्सप्लेन यू द लेवल्स. लेट अस से यू रीड अ बुक. सो व्हाट्स द नेम ऑफ द बुक? That's the level of name. What's the number of pages in the book? That's the fact. What is the weight of the book? And then when you start reading that book, what's the feeling you develop? It is fiction, it is horror, it is suspense. And sometimes when I read something, I start imagining the whole story happening. There is a whole movie happening inside the head. So that is the level of delusion or imagination. And then something is happening in your body when you are going through all this. That is the level of sensation, or rather I would say global sensation or vital sensation. It is not just the local sensation. And then energy is the movement of hands or the colors or the sound the patient might use. So these are the levels through which we can look towards every patient. You see, arthritis, that is just the name. How many joints are swollen? What is happening in the joints? What are the modalities of those pains? That would come in the level of fact. Feeling, because I can't, well, I feel sad, I feel angry, I feel helpless. So this is all about feeling. And because I can't walk, मुझे लग रहा है साहब मैं पिंजरे में बंद हूँ, मैं जेल में बंद हूँ. जेल क्या सच में है? जेल नहीं है, लेकिन स्टिल यू आर इमेजिनिंग इट देयर. सो इमेजिनिंग, दैट्स अ लेवल ऑफ डिल्यूजन. एंड व्हेन वी गो फ्रॉम दिस फोर्थ लेवल टू नेक्स्ट लेवल, इट्स अ ग्रेट जंप. बिकॉज जब हम उस पेशेंट को पूछेंगे कि इस जेल में आपका एहसास क्या है इस जेल में होने का, तो पेशेंट विल फील शॉर्ट ऑफ वर्ड्स. And the body will start moving, the hands will start moving, the imaginations will start coming. And then, you know, patient might say these wires jo hai is pinjre ki wo twist hoti ja rahi hai, wo shrink hoti ja rahi hai, wo tight hoti ja rahi hai. And those tightness ko explain karne ke liye patient is using his hands or sound or color or movements. So this is how we can, almost all the cases that we see, we can divide in the levels, and then we can see ke hum kis level pe hain, is case mein kahan tak pahunche hain, and us hisab se hum us case ko approach kare through materia medica only or through sensation. Jaise hamare doctor saab wala case tha, wo recovery mein unki sensation nahi mili, to hame understand karna pada ki ye plant family ki sensation ko bata rahe hain. And when we reach at this level, the deepest level, then we understand, we can categorize this, that this can be either a plant, this can be either a mineral or animal. And there are more divisions, we might discuss it someday later, but these are the main classification, that global sensation ko hum divide kar sakte hain. And then, you know, very simply I would say that मिनरल का फोकस यहाँ है कि व्हाट डू आई लैक, मुझे क्या कमी है जो पूरी करनी है. तो आई एम नॉट गोइंग इन डिटेल ऑफ द होल मिनरल और वेजिटेबल, बट द प्लांट पर्सन वुड से ये मुझे क्या क्या है जो मुझसे बाहर मुझे इफेक्ट कर रहा है. एंड सर्वाइवल में हूँ अ पर्टिकुलर पर्सन, वो जो मुझे इफेक्ट कर रहा है.
So you see that एक आप किसी भी चीज को ऐसे एग्जाम्पल में ले लीजिए। तो मान लो आप रेड लाइट पे रुके हो और वो रेड लाइट नहीं चल रही है, आगे वाली गाड़ी आपके सामने जो रुकी हुई है। यू स्टार्ट फीलिंग समथिंग, दैट फीलिंग माइट बी यू नो आई शुड गो एंड बैंग द हेड ऑफ दिस पर्सन, व्हाई इज नॉट मूविंग। दिस इज अ काइंड ऑफ एनिमल सेंसिटिविटी, एंड इफ यू स्टार्ट फीलिंग समथिंग इन योर बॉडी, यू वॉन्ट टू मूव एंड व्हाई इज ही नॉट मूविंग, आई कांट स्टैंड हेयर, इट इज गेटिंग स्टिफ। तो ये प्लांट लेवल की सेंसिटिविटी है। एंड देन मिनरल पेशेंट माइट से, ओ इफ आई नॉट रीच देयर ऑन टाइम आई माइट लूज माई बिजनेस, और आई माइट लूज माई रेपुटेशन और रिस्पेक्ट, और माई इमेज माइट गो डाउन। सिंपल सिंपल थिंग्स दैट हैपन इन लाइफ अराउंड यू, यू कैन सिंपली यू नो क्लासीफाई इन दीज सिंपल। एंड लेट अस कम बैक टू आर दैट दैट कार्पल टनल सिंड्रोम केस। वी नीड टू अंडरस्टैंड कि उसने, उस पेशेंट ने हमें काफी गहराई तक जाके बताया कि उसका अटैचमेंट उसके फादर के साथ कितना था, कि अपने किसी कलीग की आवाज जो कि उसके फादर से मिलती है, इन दैट इमेजिनेशन ऑफ दैट वॉइस ओनली शी वुड गो टू हर फादर एंड गेट रिलीव फ्रॉम दैट। एंड अगेन वन मोर अप्रोच अलॉन्ग विद सेंसेशन सिस्टम, दिस इज कॉल्ड साइनर्जी, कि हम सिम्टम्स को भी नहीं छोड़े, किंडम अप्रोच को भी नहीं छोड़े, और जीनियस को भी अंडरस्टैंड करें हमारे पेशेंट का क्या है। तो तीन तरफ से अगर एरो एक ही रेमेडी एक ही तरफ पॉइंट करेगा, तो हमारी श्योरिटी जो है वो 3 गुना ज्यादा हो जाएगी। मान लो हम किसी पेशेंट को डर बहुत लग रहा है, लेकिन हम उसको कलकेरिया काप दे रहे हैं, लेकिन उसमें उसका पेस जो है, उसकी स्पीड जो है, वो कलकेरिया वाली नहीं है। जिसको हम पेस को कहाँ इंक्लूड करेंगे, हम जीनियस में इंक्लूड करेंगे। तो उसकी पेस अगर स्प्लेमोनियम वाली है, तो हमें वहां से उसको अंडरस्टैंड करना। सो दैट इज वाई दिस थ्री लेगेड स्टूल, 3 लेग्स चाहिए होती है एक कम से कम एक स्टूल को। दिस विल गिव अस श्योर फुटेडनेस इन आवर प्रोसेस, मेक अ हैबिट ऑफ लुकिंग इनटू दिस। अभी सर इसको एट बॉक्स मेथड भी बोलते हैं, बट वी नीड टू अंडरस्टैंड दिस कि हमारे पेशेंट ने हमें हमें सिस्टम तक लेके गया, किंगडम क्लासिफिकेशन तक लेके गया, डीपर एक्सपीरियंस तक लेके गया। तो ये डीपर एक्सपीरियंस कौन सी फैमिली का था? तो देखने में हमें थोड़ा नैटरमियो जैसा लग रहा है, थोड़ा सेंटिमेंटल लग रहा है, बट द मेन फैमिली वॉज ऑफ मालवेंस, जिसमें कि अटैच्ड एंड डिटैच्ड, ज्वाइंड एंड देन सेपरेटेड, द वे शी फेल्ट आफ्टर द डेथ ऑफ हर फादर, एंड यू नो देन शी वेंट इनटू दिस होल प्रॉब्लम। एंड यू विल सी दैट द रिएक्शन Aversion husband to is very, I don't know how it is written here, but you need to understand again, it is about attachment and detachment. So once the patient is very attached to somebody, and suddenly you get detached from that person whom you are attached a lot, then this feeling of being malveillance, जैसे एक newborn baby को मदर केयर करती है, और अगर उसे अचानक से छोड़ दे, एक हेजहॉग की एग्जाम्पल है कि वो अपने बच्चे को दूध पिलाते हुए सडनली अपनी बैक टर्न कर देता है जो कांटों से भरी हुई होती है। सो दिस इज द काइंड ऑफ अटैचमेंट एंड डिटैचमेंट। एंड दिस पेशेंट नो वी आर टॉक्ड अबाउट यू नो सफरिंग बिकॉज ऑफ समवन एंड वॉन्टिंग टू डू हार्म और बींग अ विक्टिम और एग्रेसर। सो नो एनिमल नो मिनरल इशूज वर देयर। सो प्लांट मालवेंस फैमिली, एंड यू नीड टू अंडरस्टैंड द जीनियस ऑफ द पेशेंट ऑल्सो, दैट शी वॉज वेरी लव सिक एंड हर प्रॉब्लम वॉज एक्यूट। चॉकलेट वॉज द रेमेडी गिवन टू हर विद विच शी वेंट इन टू रिलीफ ऑफ पेन एंड शी स्लेप। And again, justifying with the symptoms,
important to understand that these are the symptoms of drug load. It seems pain in forearms, especially at night. Pain in wrists, especially at night. Pain in forearms, especially on grasping something. Kuch bhi pakda nahi ja raha. She would not be able to do. I have shortened all these cases to fit in the span of time that I wanted to share. So that patient till date, she is doing good. And collecting all the synergy things together, we need to understand the genius of chocolate is love sick and symptoms. Hello. मनीष सॉरी फॉर इंटरप्शन सिर्फ 3 मिनट्स रह गए इन केस क्लास ओवर होती है एवरीबडी सेम लिंक से दोबारा से ज्वाइन कर लेना और फिर दोबारा से आ जाना सो दैट मनीष उसको खत्म करा दे टॉपिक ओके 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 डियर ओके डियर ओके सो अटैचमेंट एंड डिटैचमेंट ऑफ यू नो सेंसेशन ऑफ फैमिली सो दिस वाज ऑल आई वांटेड टू कन्वे दैट इन एवरी केस we saw, you know, we applied different kinds of, somewhere we applied only symptoms and modalities, somewhere we applied, you know, where the doctor was pulling his ear, we applied the whole genius thing that the whole being of the patient is talking about that, and this last chocolate case was a system of understanding through sensation level. So being flexible, we'll be having every kind of tool with us. And at last, I would like to, you know, say in this scenario that is going on, people are dying and everything, we must be responsible for the energy that we release in the world. Khush raho, khush rakho. And thank you all for this. Thank you, Yogesh Bhia, and thank you, Pramila, for this opportunity. Thank you, dear. थैंक यू एवरीबडी फॉर अटेंडिंग ब्यूटीफुल कंसेप्ट है मनीष इट रियली हमेशा हेल्प करता है जब भी हम सिनर्जी को अप्लाई करते हैं जब हर तरफ से सेम मेडिसिन को कोई भी केस में सेम मेडिसिन आती है और हर तरफ से आती है वेदर किंगडम क्लासिफिकेशन और जीनियस के तरफ से साथ में सिम्टम्स भी मैच करते हैं तो रिजल्ट डेफिनेटली डिफरेंट होते हैं उसमें और लॉन्ग लास्टिंग होते हैं सो हम आगे भी शेयर करते रहेंगे थैंक यू मनीष वंस अगेन थैंक यू एवरीबडी फॉर बींग हियर और जल्दी ही अपलोड हो जाएगा यूट्यूब पे यू कैन रेफर इट अगेन आपको लिंक भेज देंगे हम ऑन द बिहाफ ऑफ डियर आई विश यू लक बाय बाय थैंक यू इफ एनी क्वेरीज आर देयर दिस वीडियो विल बी अपलोडेड टू यूट्यूब यू कैन पुट क्वेश्चंस इन दैट कमेंट्स आल्सो हां आप कमेंट्स में डाल सकते हो ग्रुप में भी कोई क्वेरी कर सकते हो मेल भी कर सकते हो ऑलवेज थैंक यू सो मच गॉड ब्लेस Thank you.